What up, guys? Welcome back to our channel, Board of Canada. This is Sherry. And this is Sage. And this video is going to be about our moving day when we finally moved from basement to our new home. First home in Canada. Before that, we wanted to say a very, very big thank you to everybody who wished us on YouTube, on Instagram, anywhere possible. Our inboxes are flooded with all the congratulations messages. So thank you so very much. And this series is just a small clip of how a middle class from India comes to Canada and settles abroad. So this video is going to be about our moving day. Bahut zyada pareshani aayi. Physically, it was one of the most difficult days in Canada. We won't talk about it much. We would want you guys to actually go and watch that video. So here you go. Today is the day when we finally move out from our first home in Canada. This is the place where we started our life in Canada together. So it'll always be super special to me. Even though we have cribbed a lot of times ki hum kyun hai basement mein, we want to move out, and we used to have these discussions, but then we were sure when we'll move out to our own home. And after looking at this day today, moving is not easy, guys. It's सुपर डिफिकल्ट. जितना मुश्किल इंडिया से कैनेडा आना था उससे 10x मुश्किल है कैनेडा में विद इन मूव करना. हम लोग यहाँ पे 4 सूट केसेस के साथ आए थे एंड टुडे यू कैन सी हमारे को पूरी हमने एक ट्रक बुक की है उसकी एक और पूरी अलग स्टोरी है हमारे साथ कितनी प्रॉब्लम्स आई. वील डिस्कस इन दिस वीडियो पूरा हमारा पैकिंग का एक्सपीरियंस कैसा रहा. बट टेकिंग अ मोमेंट टू digest the fact that today we are moving out of here. I don't know what to say. It's like, it's very emotional for me today. It's super emotional. So we shifted here in 2019 and this was our first home. And इसके अलावा हम कहीं पर भी नहीं गए. बहुत लोग बोलते हैं बेसमेंट में रहना मुश्किल है एंड यू नो यू के नॉट सर्वाइव देयर. जैसे जॉब लगे मूव आउट ऑफ बेसमेंट एंड गो आउट. बट दिस प्लेस वॉज होम फॉर अस एंड वी नेवर ऑनेस्टली फेल दैट वी वॉन्ट टू मूव आउट. ऑफकोर्स everybody wants to buy a home, so that's one thing we always had in mind. But uske alawa this place has given us so much and we feel super blessed that you know when we are moving out of here we are moving to our own home. All I want to say to you guys who are watching this video, if you're planning to come to Canada, if you're new to Canada, hold on, things do work out. It's just that the starting few years are very difficult. You have to struggle a lot, but it'll all be worth it. So हमारे लिए घर बहुत अच्छा रहा. आई होप जो यहाँ पे आए उनके लिए भी उतना ही अच्छा रहे. सो यस, टाइम टू पैक अप बैग्स, मूव आउट, मूव टू अ न्यू जर्नी. दिस इज लाइक एंड ऑफ एन एरा फॉर अस. आई डोंट इवन नो, आई क्राइड लास्ट नाइट बिकॉज आई वॉन्ट टू मिस दिस प्लेस. दिस प्लेस विल ऑलवेज बी सुपर स्पेशल टू मी. आई डोंट नो, आई नेवर ट्रीटेड दिस, वी नेवर ट्रीटेड दिस प्लेस एज इफ यू नो वी हैव रेंटेड दिस प्लेस. इट वॉज ऑलवेज आवर होम. इट्स ऑलवेज गोइंग टू बी आवर फर्स्ट होम एंड to miss this place. Toughest part about moving क्या है? ये जो I guess इस्तेमाल जो होते हैं इसको disassemble करना सबसे मुश्किल है. सही में हमारे को packing में इतना time नहीं लगा जितना ये सब जो बनाया था लाइफ में वापस से इसको. annoying. एंड अभी ये करके अभी वापस वहां जाके वापस से सब कुछ बनाना पड़ेगा. सो हमने एक बारी तो सारा कुछ लोड कर लिया है बट अभी भी आई गेस आधा सामान बचा हुआ है. सो व्हाट वी आर थिंकिंग इज बिकॉज यू कैन सी क्लियरली अब जगह बिल्कुल नहीं है. सो हम अभी एक राउंड ड्रॉप करके आएंगे देन फिर से एक बारी लोड करेंगे फिर उसके बाद हमें कार पिक करने जाना है.
सो टोटल हमें 3 राउंड्स लगने वाले हैं। सो हम निकले कि चलो फर्स्ट राउंड होके आते हैं एंड दिस इज व्हाट्स हैपनिंग आउटसाइड। इसी की कमी थी लाइफ में। ये तो पूरी ट्रक वाली फील्स दे रहा है लिटरली। चलें फिर। चलो। जय माता दी। कैसा लग रहा है चला के ट्रक? बढ़िया। कनाडा में ट्रक चला के? कनाडा में ट्रक। इसी का लाइसेंस ले लेते हैं। ले लो। पता है ट्रक ड्राइविंग वन ऑफ द हाईएस्ट पेइंग जॉब है कनाडा में। जब मिनी वैन चला ले तो अब ट्रक भी चला लेंगे। सो हमारे साथ जो पूरा सीन हुआ है जो मैं बता रही थी, हमारे साथ बहुत सारे गूफ अप्स हुए हैं। सन्नी द ड्राइवर। सो सिद्धार्थ के ये शेड्स और इनफैक्ट मेरे भी, ये हम पता नहीं कनाडा क्यों लेके आए हुए, हमने लिटरली बचपन के शेड्स हैं और सब कुछ पैक हो गया था। तो मेरे बाकी दो शेड्स गाड़ी में रह गए, तो ये वाला बचा था फास्ट ट्रैक। नाम तो सुना ही होगा इंडिया में। निकला गड्डी लेके सड़क पे, एक मोड़ आया, मैं तो दिल छोड़ आया। तो एक बार ये बताओ कि हमारे साथ क्या क्या हुआ है। ये ट्रक हमारे को, ये मिनी वैन हमारे को फाइनली मिली है। सो हमारे साथ बहुत सारी चीजें हुई हैं, बताते हैं वन बाय वन। सबसे पहले हमने 30 दिन पहले बुक करा लिया था ऑलमोस्ट होम डिपो से, एंड हमारे को मूविंग से एक दिन पहले, वो भी रात को, ईमेल आया था कि और बुकिंग हैज बीन कैंसल्ड। लिटरली कल रात को हमारे को ये ईमेल आया अप्रोक्सीमेटली 10-12 घंटे पहले कि ये कैंसिल हो गया। ओह माय गॉड। फिर लास्ट मोमेंट हमने यू हॉल कराई 11 बजे की, मैंने यू हॉल कराई थी। उससे पहले मुझे कॉल आता है कि अवेलेबल नहीं है ये भी। लाइफ में जब लेने होते हैं तो अच्छे से ले दिया। लाइफ गिव्स यू लेमन बट वी मेक लेमनेड आउट ऑफ इट। या But I think this was very irresponsible of Home Depot, U-Haul, सबका ही। Like अगर एक महीना पहले किसी ने रिजर्वेशन कराई है, रिजर्वेशन का मीनिंग क्या होता है कि you know yours is reserved. If you guys you know are planning to move, so make sure सब जगह पता करके रखना, एंड मोमेंट पे कुछ भी हो सकता है। ये तो बता दो खासियत अपनी गाड़ी के बारे में। क्या गाड़ी? क्या मतलब? एसी नहीं है। अच्छा, तो पूरी ट्रक वाली फील है, मैं तो बोल ही रही हूँ। एकदम वो गरम गरम हवा आ रही है बाहर से और यहाँ अंदर एसी चल नहीं रहा है। सो फाइनली हियर फॉर राउंड वन, टाइम टू अनलोड। ऊपर लेके जाएंगे सब कुछ एलिवेटर से, उसके बाद बहुत सारा सामान है अभी फिलहाल, उसके बाद जाएंगे वापस घर, अपने पुराने घर, वहाँ से और सामान लेके आएंगे। सो जस्ट चेकिंग आउट कैसे क्या करना है। सो खन्ना मूवर्स एंड पैकर्स, जरूरत हो तो बता देना। सो वी केम हियर एट 2:30, अभी इट्स 6:10, सो अप्रोक्सीमेटली 3.5 hours लग गए हैं। बैंड बज चुकी है, इतनी पेन है पूरे बॉडी में, but it'll all be worth it. That's what life in Canada is. It makes you so much stronger, so much self-sufficient, both physically and mentally. Chale? Chalo. Ready for round two? Yes. The other thing is, if you are wondering ki hum itni mehnat khud kyun kar rahe hain, didn't we have the option to ask for help like in terms of movers and packers? So wo option thi hamare paas, but why didn't we take it? Batao. Why didn't we take it? Because हमारे को 3 गुना ज़्यादा पैसा देना पड़ता। Right. ठीक है, ये basically मुझे $100 $99.95 का मिला है पर डे 24 घंटे के लिए अनलिमिटेड किलोमीटर्स। ठीक है, और मैंने एक कोट लिया था एक कंपनी से, तो वो कह रहे थे मिनिमम 500 से 600 लगेंगे और वो भी देखेंगे कि कितना सामान है, अगर ज़्यादा हुआ तो और भी हो सकता है। Yeah. So, सिंपल लॉजिक है, 5 गुना यहाँ पर मेरे को $100 पड़ रहा है, प्लस मेरे को जो भी फ्यूल होगा वो भरवाना पड़ेगा, तो मैक्स टू मैक्स मैं जो ले रहा हूँ
150 के अंदर अंदर हो जाएगा, ठीक है, और वहां पे मेरे को 500 से 600 देना पड़ा, मतलब चार गुना ज्यादा, बल्कि तीन भी नहीं, चार गुना ज्यादा. सो दैट्स द रीजन हम हमेशा बोलते हैं सेविंग करो यार, सेविंग करो. आई नो, तो दैट्स इंपॉर्टेंट. वही मनी, यू नो, जो हम 400-500 डॉलर एक्स्ट्रा खर्चते, वही आगे बहुत चीजों में यूज आएगा. एज यू नो, घर खरीदना इज नॉट ईजी, अभी इतने खर्चे होने वाले लाइफ में, सो वो कहीं वहाँ यूज हो जाएंगे. आई नो हमारी फिजिकली बहुत ज्यादा मेहनत लग रही है, बट इट्स गोइंग टू बी वर्थ इट. व्हाट्स अप गाइस, सो सेकेंड राउंड ऑफ लोडिंग हैज बीन डन, ऑलमोस्ट सब खाली हो गया है, एक बार वापस आएंगे ही अभी हम. माई गॉड, आई लुक सो बैड, सन बर्नड, सन टैंड, ब्रूजेज ऑन माई हैंड्स. सो एनीवेज, लोडिंग हमने अब कर दी है, अभी वापस जाके वो ऊपर फिर से चढ़ाना है, दैट्स द हार्डेस्ट पार्ट. एंड मुझे कुछ एलर्जी भी हो गई है, लाइक इफ यू कैन सी हियर, आई डोंट नो, इट हैज स्वेल्ड यहाँ से और कुछ दाने से हो रहे हैं. सो आई हैव टेकन एंटी एलर्जी, दिस इज अनदर टिप, हमारे पेरेंट्स ने हमें दी थी कि दो, यू नो, वी आर पैकिंग एवरी थिंग अप, बट पेन किलर और एलेग्रा टाइप की जो चीज़ें हैं वो बाहर ही रखना, बिकॉज यू विल नीड इट एंड वी डिड नीड दोस. सो दैट्स अ टिप फॉर यू गाइज ऑल्सो, वेन एवर यू आर प्लानिंग टू मूव आउट, उन सबको पैक मत करना, अपने साथ रखना. सो हम दोनों ने अभी एक एक बात ली है, बिकॉज सुबह से पसीना पसीना हो रखे थे सच में. बट फाइनली इट्स टाइम टू बिड गुडबाय टू आवर फर्स्ट होम इन कनाडा. यस, सो फाइनली पूरा खाली हो गया. या ऑलमोस्ट एक ट्रिप और लग जाएगी. हाँ, एक बार ही आएंगे कार को पिक ड्रॉप वो सब करने, बट ओवरऑल आई थिंक वीडियो एंड करते हैं, बिकॉज अभी हमें तो लगेगा 3-4 घंटे, आई थिंक रात के 12-1 बज जाएंगे. So this is going to continue, but the video is going to end here. Thank you so much for joining us in this journey. Thank you so much for supporting our channel. And इसके बाद videos आएंगी, कहाँ लिया घर, कब लिया, कैसे लिया, सब कुछ. So stay tuned for that. So hope you guys like the video. अगर अच्छी लगी हो तो लाइक वाला बटन जरूर दबा देना, कॉमेंट्स में इमोजीज जो भी आपको लिखना है लिख देना, हम आपको अच्छे लगते हैं नहीं लगते जो भी है लिख देना, बस लिख देना है, कॉमेंट छोड़ा तो ड्रॉप कर देना. एंड एज ऑलवेज ये लव सपोर्ट हमारे को हमेशा बहुत अच्छा लगता है, एंड कीप डूइंग दैट, कीप सपोर्टिंग अस. और नेक्स्ट वीडियो में आपको फाइनली पता लग जाएगा वेयर डिड वी बाय आवर फर्स्ट हाउस इन कनाडा. सो इनफ ऑफ दिस सस्पेंस, एंड आपके दिलों के साथ इतनी खिलवाड़ नहीं करेंगे बस हमने. हमने सोच लिया, बस अब नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चल जाएगा. एंड दैट्स आवर प्रॉमिस. और यू ट्यून इन फॉर दैट वीडियो, और अगर सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी कर लो, वो बेल आइकन पे क्लिक कर देना, बिकॉज आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी कि नई वीडियो आ गई है, और आपको पता चल जाएगा हमने कौन सी सिटी में घर लिया. सो अगर आप भी सिटी में हुए तो आप हमसे मिल भी सकते हो. या बट उसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो देखनी पड़ेगी, सो वो जरूर देख लेना. बाय बाय. हमेशा देखते रहते हैं यार, बस बताते नहीं है, बड़े चुपे रुस्तम है हमारे सब्सक्राइबर्स. सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कहाँ पर कर लिया, तब तक के लिए शुभ रात्रि, शुभ खैर, एंड मिलेंगे अगली बार.